क्या आपने कभी स्टीम देखा है पानी को खौलते हुए? जवाब है नहीं, क्योंकि स्टीम असल में इनविजिबल होती है, दिखती ही नहीं है। जो आप देखते हैं असल में वो स्टीम नहीं बल्कि कंडेंस्ड एयर होता है। एयर के मॉलिक्यूल अचानक से गर्म होते हैं और ठंडे हो जाते हैं, तो वो हमें दिखता है, स्टीम नहीं होती है। ठीक वैसे जैसे हमें एरोप्लेन के पीछे दो लाइनें दिखती हैं बादलों की, वैसे बेसिकली क्या है कि एयर इंजन के अंदर जाती है और बहुत ही गर्म हो जाती है, और अचानक से जब पीछे निकलती है तो ठंडी हो जाती है और कंडेंस हो जाती है। एयर और वाटर के मॉलिक्यूल अचानक से ठंडे हो जाते हैं और बादल बन जाते हैं। बेसिकली सबसे ठंडा होता है बर्फ और उससे गर्म होता है पानी, और पानी को आप खौलाते हैं तो स्टीम बनती है, और जो स्टीम है वो खौलते हुए पानी से भी गर्म होती है और वो इनविजिबल होती है, आपको दिखती नहीं है। और सुपर हीटेड स्टीम इतनी गर्म होती है कि वो कागज को भी जला सकती है। तो अगर आपके पास ऑप्शन हो कि खौलते हुए पानी में हाथ डालने की स्टीम में, तो खौलते हुए पानी को चुनना, वो कम गर्म होता है। बेसिकली दोनों को